phonic sounds कि phonic sounds होती क्या है। There are 26 letters in English alphabet और हर लेटर की अपनी एक साउंड होती है। जैसे ए की साउंड होती है ए और बी की साउंड होती है ब। ये एक तरीके से इंग्लिश का बेस है जिसकी हेल्प से आप आसानी से इंग्लिश के वर्ड्स को रीड करना स्टार्ट कर सकते हैं। So let's learn phonic sounds. Are you ready? Let's get started. First letter is A. A का साउंड होता है ए एप्पल। लेटर B. B का साउंड होता है ब बॉल। लेटर C. C का साउंड होता है क कैट। लेटर D. D का साउंड होता है ड डॉग। लेटर E. E का साउंड होता है एलिफेंट। लेटर F. F का साउंड होता है फैन। लेटर G. G का साउंड होता है गोट। लेटर H. H का साउंड होता है हैप्पी। लेटर I. I का साउंड होता है इग्लू। लेटर J. J का साउंड होता है जोकर। लेटर K. K का साउंड होता है काइट। लेटर L. L का साउंड होता है लैम्प। लेटर M. M का साउंड होता है मंकी। लेटर N. N का साउंड होता है नोज। लेटर O. O की साउंड होती है ओल्ड। लेटर P. P की साउंड होती है प्ले। लेटर Q. Q की साउंड होती है क्वाइट। लेटर R. R की साउंड होती है रेड। लेटर S. S की साउंड होती है सन। लेटर T. T की साउंड होती है टाइगर। लेटर U. U की साउंड होती है अंडर। लेटर V. V की साउंड होती है वैन। लेटर W. W की साउंड है वह। इसमें वह में ह की साउंड भी आ रही है इसलिए वह वाटर। लेटर X. X की साउंड होती है खस। ऐसे खस की साउंड आती है जैसे एक्स रे आ रही है ना खस की साउंड एक्स रे या फॉक्स। लेटर Y. Y की साउंड होती है येलो। लेटर Z. Z की साउंड होती है ज़ीरो।